खौफज़दा है। मगर फिर उसके चेहरे पर एक बदलती हुई कैफियत आती है, जैसे इसे कुछ समझ आने लगा हो। इसके पीछे एक बिगड़ा हुआ साया खड़ा है, आंखें मुकम्मल सिया। एक टूटी हुई आवाज गूंजती है, हम अब तुम में हैं। हाथी आंखें बंद कर लेता है। खामोशी। जब वो दोबारा आंखें खोलता है तो साया इसके पीछे नहीं होता, वो इसके नीचे होता है, उसी से जड़ा हुआ, उसी के साथ हरकत करता हुआ। और इसे अचानक एहसास होता है, वो इसका अपना खौफ था। अपने साये का सामना करो।